So hi everyone and a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of PIB 247. In today's session, guys, we are going to discuss some more important questions from the PIB news which are important for the ESI section of RBI grade B and NABARD. And aaj ke session mein, guys, do teen questions aise hain jo ki 100% aapke exams mein aayenge. So today's session, guys, is quite important, so let's begin with it. But before we begin, do subscribe to our channel and press this bell icon, and you can also join this Telegram group. Is Telegram group pe you will get the PDF of this session, and also you can ask any doubt here, and you will also have the notification of the latest sessions on the YouTube. So let's talk about the very first question, which is about the Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, the second edition 2.0. So consider the following statement with regards to the second phase of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana launched in August 2021, and you have to identify the incorrect statement out of these three. So remember, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana ko extend kiya gaya hai now, and it was already announced in the Union Budget. It was announced in the Union Budget. If you have gone through the Union Budget 2021 properly, then you must know this, that the government had announced that they will extend the Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, and they will give 1 crore more LPG connections to the eligible household. 1 crore aur denge, theek hai? So budget mein hi announced ho gaya tha. And of course, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana jo hai, the phase 1, it was launched in the year 2016 from Balia, which is of course in Uttar Pradesh. Balia kahan pe hai? उत्तर प्रदेश में है. इसका जो इनिशियल टारगेट था, दैट वाज टू गिव 5 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस टू द हाउसहोल्ड्स, बट लेटर द टारगेट वाज एक्सटेंडेड टू 8 करोड़. टोटल कितना हो गया था? 8 करोड़. सो इन द फेज 1 द गवर्नमेंट हैज गिवन 8 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस टू द एलिजिबल हाउसहोल्ड, एंड दिस 8th करोड़, ये जो 8वां करोड़ था, 8th करोड़ कनेक्शन वाज गिवन इन औरंगाबाद. और कौन सा वाला औरंगाबाद? महाराष्ट्र वाला, बिहार वाला नहीं. ऑलराइट, so 8th crore connection was given in Aurangabad, Maharashtra, and the scheme was launched in the year 2016 from Balia, which is in Uttar Pradesh. And this Ujjwala 2.0, Pradhan Mantri Ujjwala, the second phase has also been launched from a place in Uttar Pradesh which is known as Mahoba. Mahoba ye wahi jagah hai jahan pe Major Dhyanchand paida hue the. All right, so jo Ujjwala 2.1 1.0 tha, uske bare mein ye kuch basic jankari hai. And जो सेकंड एडिशन है, सेकंड फेज है, उसमें दे विल प्रोवाइड टोटल 1 करोड़. द टारगेट इज टू गिव 1 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस, एंड अलोंग विद द एलपीजी कनेक्शंस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, अलोंग विद द एलपीजी कनेक्शन अंडर द सेकंड फेज, दे विल आल्सो प्रोवाइड द फर्स्ट रीफिल एंड हॉट प्लेट फ्री ऑफ कॉस्ट टू द बेनिफिशियरीज. एक हॉट प्लेट और साथ में पहला रीफिल जो है वो भी फ्री में दिया जाएगा अंडर द सेकंड फेज ऑफ प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना. और इसके अलावा एक बहुत अच्छी बात यह है कि जो एनरोलमेंट प्रोसीजर है उसको बहुत आसान बना दिया है. द एनरोलमेंट प्रोसीजर इज नाउ वेरी इजी. द बेनिफिशियरी विल नॉट रिक्वायर एनी काइंड ऑफ यू नो जो वो होता है, क्या बोलते हैं उसको, राशन कार्ड टाइप की चीजें नहीं देनी पड़ेंगी. सो द माइग्रेंट विल नॉट बी रिक्वायर्ड टू सबमिट राशन कार्ड और द एड्रेस प्रूफ. सो नाउ द एनरोलमेंट प्रोसीजर हैज बिकम वेरी इजी टू गेट द बेनिफिट ऑफ प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना. तो ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही प्यारी स्कीम है भारत सरकार की, जिसमें एलपीजी के फ्री कनेक्शंस दिए जा रहे हैं. एंड अब 8 करोड़ दिए जा चुके हैं, और अब 1 करोड़ और देने के बाद 9 करोड़ हो जाएगा. सो दैट इज अ ह्यूज नंबर. एंड नाउ दे आर आल्सो प्रोवाइडिंग अ फर्स्ट रीफिल फ्री, और साथ में हॉट प्लेट भी. तो मतलब बहुत बढ़िया स्कीम है, ठीक है. और सो एज आई टोल्ड यू दैट दिस वॉज अनाउंस इन द यूनियन बजट 2021-22. ऑलराइट, सो नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन. Under the second phase, migrants are not required to submit any address proof or ration cards to avail the benefits of the scheme. Yes, this is absolutely correct. There is no requirement of this. Hot plate will also be provided free of cost to the beneficiaries. Yes, hot plate bhi milega. Free of cost refill facility will be provided until the COVID-19 pandemic ends. Ab dekho, sarkar ka galat fayda mat uthao. Theek hai, aisa nahi hai ki ab sarkar de rahi hai to sab kuch le loge. सिर्फ एक रिफिल उन्होंने बोला है कि वो फ्री देंगे. सो दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. ओनली 3 शुड बी द करेक्ट आंसर, बिकॉज वी हैव टू आइडेंटिफाई इनकरेक्ट स्टेटमेंट. ऑलराइट, सो आई होप गाइस दिस क्वेश्चन इज क्लियर. ओके, नाउ लेट्स मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3 गाइज बोथ आर बेस्ड ऑन द ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट अबाउट द 4th राउंड ऑफ ग्लोबल यूथ
टोबैको सर्वे इंडिया 2019, ओके इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है एंड ऑफ कोर्स इसमें भी वही होगा विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट वन ऑफ द फाइंडिंग्स ऑफ द फोर्थ राइट. तो पहला क्वेश्चन सर्वे के बारे में, दूसरा क्वेश्चन उसकी फाइंडिंग्स के बारे में. सो लेट्स टॉक अबाउट दिस सर्वे फर्स्ट, देन वी विल मूव कम बैक टू द क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3. सो ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे इंडिया. नाउ रिमेंबर गाइज वन थिंग दैट दिस ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे इज द ब्रेन चाइल्ड ऑफ WHO. ये आइडिया किसका था? WHO का था कि हर देश अपने देश में खुद से ठीक है ये ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे कराएगा. ओके द आइडिया बिहाइंड दिस सर्वे वॉज गिवन बाई WHO एंड दे लेट द कंट्रीज टू डू दिस सर्वे ऑन देयर ओन. ठीक है उनको बोला कि आप अपने आप करा लो, अब हर चीज WHO नहीं करा के देगा. ठीक है सो उसी मैंडेट के अंदर, although it is not a mandate, it is basically an advice by the WHO. उस एडवाइस के थ्रू, उस एडवाइस की वजह से हमारे देश में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ने ये सर्वे कराया जिसका नाम है ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे इंडिया. एंड फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम गाइज रिमेंबर इट वॉज कंडक्टेड इन द ईयर 2003, देन इन द ईयर 2006 एंड देन इन द ईयर 2009. सो दिस इज द फोर्थ राउंड ऑफ ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे. ओके तो पहला कब हुआ था? 3 में, फिर 6 में, फिर 9 में और अब 10 साल के बाद 2019 में हुआ था ये. और अब इसका डेटा रिलीज हुआ है बाय द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. एंड हु इज द मिनिस्टर? इट्स मिस्टर मनसुख मंडाविया इज हु इज द मिनिस्टर ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. नाउ रिमेंबर अब ये जो ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे है ये करता क्या है? इसमें क्या होता है? इट प्रोवाइड्स द नेशनल एस्टिमेट्स ऑफ टोबैको यूज. ठीक है पहली बात तो क्लियर हो गई. इट प्रोवाइड्स द नेशनल एस्टिमेट्स ऑफ टोबैको यूज. किसके कौन किसका सर्वे होता है इसमें? यूथ. तो लेकिन यूथ भी कौन से एज ग्रुप का? रिमेंबर इट इज फॉर द स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हु आर एज्ड बिटवीन 13 टू 15 ईयर्स एट द स्टेट लेवल एंड यूनियन टेरिटरी बाय सेक्स, लोकेशन ऑफ स्कूल अर्बन में है या रूरल में है एंड मैनेजमेंट ऑफ स्कूल पब्लिक है या प्राइवेट है. सो देर आर 3 पैरामीटर्स. ठीक है 3 पैरामीटर्स के बेसिस पे होता है ये. नंबर 1 इज द सेक्स और यू कैन से द जेंडर. Then location of school, whether it is in urban area or in the rural area. And then it is the management of school, whether the school is public or the private. So remember, this is for the school going children who are aged between 13 to 15 years. 13 se leke 15 saal ke jo students hain school going, unka ye survey hota hai. And this is the fourth round. So it was conducted in 2019. Kisne conduct kiya tha? Ministry of Health and Family Welfare ne through an institute. Theek hai? एक इंस्टीट्यूट के थ्रू कंडक्ट हुआ था जिसका नाम है इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर पॉपुलेशन साइंसेस. ओके इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर पॉपुलेशन साइंसेस, डू रिमेंबर द नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट आल्सो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये. एंड ये डायरेक्ट रिलेट करता है सोशल इश्यूज से, तो इससे क्वेश्चन आ सकता है. तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस सर्वे गाइज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट टू प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन ऑन टोबैको यूज सेशन, सेकेंड हैंड स्मोक, एक्सेस एंड अवेलेबिलिटी ऑफ टोबैको, exposure to anti-tobacco information, awareness and receptivity to tobacco marketing, knowledge and attitudes. So basically tobacco se related jitni bhi cheeze hain un sabhi ko parameter bana ke ye survey kiya jata hai. And a total of 97,302 students participated from 987 schools. Alright, so remember ab ye wali cheez yaad rakhni zaruri nahi hai. It is not important that how many number of students participated from how many schools. This is not important. Just remember, it was conducted in 2019 by the International Institute for Population Science under Ministry of Health and Family Welfare. And some, इसमें से दो तीन चीजें याद रख लो, that will be sufficient. And now let's talk about the findings of this report. So according to this report, the good news is that there is a decline of 42%. There is a decline of 42% of for the tobacco use among the स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हु आर बिटवीन द एज ऑफ 13 एंड 15 ईयर्स. ठीक है 13 से 15 साल के स्कूल जाने वाले बच्चों में तो जो टोबैको कंजम्पशन है तो उसमें गिरावट आई है. कितना? 42%. ठीक है नियरली 1/5 ऑफ द स्टूडेंट्स हु आर एज बिटवीन 13 टू 15 यूज्ड एनी फॉर्म ऑफ द टोबैको प्रोडक्ट. ठीक है नियरली 1/5 बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कोई ना कोई टोबैको का जो प्रोडक्ट है वो यूज किया है, वेदर इट इज स्मोकिंग, स्मोकलेस और कोई भी किसी भी तरीके का अपनी पूरी जिंदगी में अभी तक उन्होंने यूज किया है. जेंडर बेस्ड यूसेज की बात करें तो बॉयज में ज्यादा है यूसेज, गर्ल्स में कम है. बॉयज में कितना है? 9.6% एंड अमंग गर्ल्स इट इज 7.4%. ओके स्टेट वाइज डेटा की बात कर लो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो द हाइएस्ट कंजम्पशन ऑफ टोबैको
in the school going children who are aged between 13 and 15 years is in Arunachal Pradesh and Mizoram. Arunachal Pradesh aur Mizoram mein kitna? 58%, more than 50% student वहां पे ऐसे हैं school going, और just 13 से 15 साल के बीच में जो कि tobacco consume करते हैं in its any form. और अगर आप में से भी कोई tobacco consume करता है तो उनके लिए एक ही message है कि ये छोटे मोटे नशे बंद करो, शराब और सिगरेट एंड वीड वगैरह. अगर नशा करना है तो बड़ा नशा करो, किताबों का नशा करो, कुर्सी का नशा करो, सत्ता का नशा करो, समाज में चेंज लाने का नशा करो. ये छोटे मोटे नशे से कुछ नहीं होगा. अगर कोई बुक पढ़ रहे हो, जब तक वो खत्म ना हो जाए आपके अंदर खुजली मची रहनी चाहिए, ऐसा नशा होना चाहिए. ये सब तो बकवास की चीजें. इतनी छोटी छोटी चीजों की वजह से अगर अपने बॉडी को बांध दोगे तो बड़ा काम कैसे करोगे? और अगर नहीं करना बड़ा काम तो ठीक है, करते रहो, कोई दिक्कत नहीं. फिर लोएस्ट बात कर लो, हिमाचल प्रदेश 1.1% एंड देन कर्नाटका ओनली 1.2%. ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश और कर्नाटका बहुत सही परफॉर्म कर रहे हैं, बट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में 58% स्टूडेंट्स आर कंज्यूमिंग टोबैको. ऑलराइट, मूविंग अहेड टू द इनिशिएशन एज. सो व्हाट इज द मीडियन एज ऑफ स्टार्टिंग द कंजम्पशन ऑफ टोबैको अकॉर्डिंग टू द सर्वे? दैट इज ओनली 11.5. कितना है? 11.5 ईयर्स मीडियन एज है जब एक बच्चा स्कूल गोइंग 13 से 15 के बीच का, ऑल्दो 13 से 15 या नहीं है, 11.5 साल की उम्र में वो टोबैको की कंजम्पशन शुरू कर देता है. एंड स्कूल्स अवेयरनेस, 85% ऑफ द स्कूल ऐसे थे हु वर दी हु हैड दी अवेयरनेस ऑफ कोटपा. कोटपा आई होप यू ऑल नो, सिगरेट्स एंड अदर टोबैको प्रोडक्ट्स एक्ट ऑफ 2003. एंड 83% ऑफ स्कूल ऐसे थे वर अवेयर ऑफ द पॉलिसी टू यूज टोबैको फ्री, जो पोस्टर होते हैं उसको लगाना है स्कूल में. 83% ऑफ द स्कूलेट्स वर अवेयर ऑफ दिस. देन सेसेशन, 27% ऑफ द करंट यूजर्स ऑफ स्मोकलेस टोबैको. सेसेशन मतलब छोड़ना किसी चीज को, क्विट करने की कोशिश करना. सो 27% ऑफ द करंट यूजर्स ऑफ टोबैको ट्राई टू क्विट इन द पास्ट 12 months. पिछले 12 महीने में 27% ऐसे थे बच्चे जिन्होंने छोड़ने की कोशिश करी, और 25% ऐसे हैं जो आज छोड़ना चाहते हैं. ठीक है, पिछले 12 महीने से कोशिश कर रहे हैं, 27% आज छोड़ने आज जो छोड़ना चाहते हैं, दे आर हाउ मच? 25%. एंड सेकेंड हैंड स्मोक, 29.5% ऑफ द स्टूडेंट्स वर एक्सपोज टू द सेकेंड हैंड स्मोक अकॉर्डिंग टू दिस सर्वे. ऑलराइट, सो दीज आर गाइस सम ऑफ द मेजर फाइंडिंग्स ऑफ दिस रिपोर्ट. एंड नाउ लेट्स कम बैक टू क्वेश्चन नंबर 2 and 3. क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहे हैं? विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट अबाउट द फोर्थ राउंड ऑफ ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे? सो GYTS-4 वॉज रिलीज बाय द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. यस, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. द फर्स्ट राउंड ऑफ GYTS वॉज कंडक्टेड इन 2003, यस, देन इन 2006-09, एंड देन फोर्थ राउंड इज इन 19. GYTS-4 एस्टिमेटेड टोबैको हैबिट्स ऑफ 13 to 15 के लिए है ये, विच मीन्स दिस स्टेटमेंट शुड बी द करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, बिकॉज वी हैव टू आइडेंटिफाई द नॉट करेक्ट स्टेटमेंट. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे. क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है हमसे? Which of the following is not one of the findings? Alright. So 42% decline in tobacco use among 13 to 15 year old school going children. Yes, this is correct. Use of any form of tobacco was higher among boys. Yes, boys में ज़्यादा था, girls में कम था, अभी अभी हमने देखा. The median age of initiation to tobacco use was 11.5 years. This is also correct. 29.5% of the students were exposed to second-hand smoke. This is also correct. So E should be the correct answer. टोबैको यूज अमंग स्कूल गोइंग चिल्ड्रन वॉज हाइएस्ट इन उत्तर प्रदेश. नहीं, ये जो टैबू है ना उत्तर प्रदेश और बिहार को लेके कि सबसे ज्यादा वहीं के लोग टोबैको कंज्यूम करते हैं, ये टैबू गलत है. तो टोबैको कंजम्पशन सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में नहीं है. ऑप्शन ई शुड बी द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन, बिकॉज वी हैव टू आइडेंटिफाई विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट. ओके, आगे चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 4 पे. Okay, so this is again a very important question. MNRE, Ministry of New and Renewable Energy. Now, who is the Minister of New and Renewable Energy? Can you write down in the comments, please? So, MNRE has launched the Loan Interest Subvention Scheme for demonstration of innovative industrial organic waste to energy biomethanation project. Biomethanation ka matlab kya hoga? Biomethanation ka matlab ye hai anaerobic conditions mein methane ko produce karna. Okay? And business models, which are the associates of MNRE for this scheme. All right. So this is basically a financial assistance providing scheme.
फॉर दिस बायो मिथेनेशन प्रोजेक्ट एंड बिजनेस रिलेटेड टू इट. एंड रिमेंबर United Nations Industrial Development Organization and Global Environment Facility GEF are the two associates, are the two partners of Ministry of New and Renewable Energy for this particular scheme. So the correct answer, let me tell you first, 1 and 2 should be the correct answer. And इस स्कीम में ज्यादा पढ़ने वाला कुछ है नहीं, मैं आपको बता दूं सिर्फ इतना ही पढ़ना है कि कौन इसमें associates हैं. तो UNIDO and GEF, Global Environment Facility, and also along with this, a GIS-based inventory tool of organic waste streams was also launched. All right. और ये क्यों है? ये हमें क्वेश्चन में पता चल गया कि ये स्कीम किसके लिए? For demonstration of innovative industrial organic waste to energy biomethanation projects and other businesses related to it. All right. So an innovation in such projects seek to. ठीक है, ये तो बहुत basic सी बातें हैं. You can read these things from the PDF. Under the scheme, the financial assistance will be provided to innovative waste to energy. Again, same thing. And innovations in such projects seek to improve overall energy output, obviously. Agar hum koi bhi cheez biological form mein karenge, to of course, wo energy efficiency badhayega, hamare environment mein pollution kam karega. Alright. So, therefore, guys, the correct answer is what? Yes, the correct answer is 1 and 2, UNIDO, United Nations Industrial Development Organization and Global Environment Facility, GEF. And now let's move ahead to question number 5, which is the last question for today. This is regarding the scheme Seekho or Kamao. This is the scheme of Ministry of Minority Affairs, okay, Mukhtar Abbas Naqvi. Which of the following is not correct about the Seekho or Kamao scheme? Ab ye kyun hai news mein? Because we all know that अभी पार्लियामेंट का सेशन चल रहा था. सो इन वन ऑफ द सेशन द मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स हैज रिप्लाइड टू अ क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस पर्टिकुलर स्कीम. सो इसलिए हमें इसकी बात करना जरूरी है. अब तो बात कर लेते हैं क्या क्या है इसमें. सो रिमेंबर, सीखो और कमाओ नाम से पता चल रहा है कि नहीं, सीखो, पहले सीखो और फिर कमाओ जाके, विच मीन्स हैव द स्किल्स एंड देन गो फॉर द एम्प्लॉयमेंट. ओके, so this is basically a skill development scheme. This is basically what? A skill development scheme for those youth who are between the age group of 14 to 35, jo 14 se 35 saal ka youth hai, minority youth. Basically this scheme is for the minority people. Theek hai, minority youth 14 se 35 saal ke beech mein unko skill development hoga unka, and then they will be provided with employment or the employment opportunity. All right, it was launched in the year 2013-14 by the Ministry of Minority Affairs. ठीक है, 13-14 में लॉन्च हुआ था. एंड इट इज फॉर माइनॉरिटीज लाइक मुस्लिम, क्रिश्चियंस, सिख्स, बुद्धिस्ट, पारसीज एंड जैन्स. ठीक है, इन माइनॉरिटीज के लिए स्कीम है. द स्कीम ऑल्सो इंश्योर्स गाइस 75% प्लेसमेंट, आउट ऑफ विच 50% शुड बी इन द ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. इस स्कीम में 75% प्लेसमेंट की गारंटी है. गारंटी नहीं है, ये इंश्योर करता है, और जिसमें से 50% कम से कम ऑर्गेनाइज सेक्टर में होना चाहिए. और जो पोस्ट प्लेसमेंट सपोर्ट है, प्लेसमेंट के बाद जो सपोर्ट होगी, कितने की? ऑफ ₹2000 पर मंथ इज प्रोवाइडेड टू प्लेस्ड ट्रेनीज फॉर 2 months. कितने टाइम के लिए? 2 महीने के लिए ₹2000 दिए जाते हैं. एंड ऑल्सो फॉर द कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड इन द सेल्फ एम्प्लॉयमेंट. अब स्किल ट्रेनिंग करने के बाद कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं, दोज हु डू नॉट वॉन्ट टू डू यू नो जॉब अंडर एनी एम्प्लॉयर, तो वो अपना काम भी करना उनको पसंद हो सकता है. सो द ऑर्गेनाइजेशन सेल अरेंज इजी माइक्रो फाइनेंस लोन. उनको लोन दिया जाएगा सो दैट दे कैन स्टार्ट देयर ओन वेंचर, सो दैट दे कैन स्टार्ट देयर ओन एंटरप्राइज, ओन ऑर्गेनाइजेशन फॉर हैविंग द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी फॉर इटसेल्फ, फॉर हिमसेल्फ और हरसेल्फ. ऑलराइट, सो इसमें इतना ही पढ़ना है, वापस आ जाओ. क्या फाइंड करना था हमें? नॉट करेक्ट स्टेटमेंट. इट इज अ स्किल डेवलपमेंट स्कीम फॉर यूथ 14 से 35 साल. यस, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. इट वाज इनिशिएटेड इन 2013-14. ये भी सही है, बिल्कुल सही है. इट वाज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट. नो, नॉट द मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट. इट वॉज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स. सो ऑप्शन सी शुड बी द करेक्ट आंसर गाइज. ठीक है, लेकिन फिर भी 4 और 5 पढ़ लो. द स्कीम इंश्योर 75% प्लेसमेंट, यस. Closed placement support of ₹2000 per month for 2 months. Yes. So the correct answer is what? Option C. Okay. The scheme was launched by Ministry of Minority Affairs. So I hope guys all the questions are clear, and that's it for the session.
इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. मिलते हैं मंडे के सेशन में. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.